रेलवे एनटीपीसी भर्ती परीक्षा 2019 बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। सीबीटी 1 के लिए कट ऑफ खत्म हो चुका है। एक पद के लिए 417 प्रतिस्पर्धी होंगे और 40 अंकों पर नौकरी मिलेगी। दोस्तों बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आप सभी के लिए आई है। अगर आपने रेलवे एनटीपीसी यानी नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट के 35,000 प्लस पदों के लिए आवेदन किया है तो बहुत बड़ी अपडेट है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि पल पल की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। आरआरबी अजमेर एनटीपीसी एडमिट कार्ड 2019 सीबीटी 1 एग्जाम डेट, पैटर्न, सिलेबस एंड अदर डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाएगी। द इंडियन एक्सप्रेस की ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी अभी ये खबर प्रकाशित की गई है। कट ऑफ के क्राइटेरिया में बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड द्वारा जो एएलपी टेक्नीशियन की सीबीटी फर्स्ट एग्जाम का जब रिजल्ट आया था तो दोस्तों कट ऑफ जो गया था वो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के बेसिस पर गया था। यानी जनरल के अगर 40%, ओबीसी एससी के 30% और एसटी कैटेगरी के 25% और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के 23% अंक है तो सीबीटी 2 एग्जाम के लिए आपका चयन किया जाएगा। और दोस्तों उसी तरह से एनटीपीसी भर्ती परीक्षा में भी सीबीटी 1 परीक्षा का जो कट ऑफ जाएगा मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के ऊपर आपका चयन किया जाएगा। और दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर एग्जाम पैटर्न की तो दोस्तों यहाँ पर निगेटिव मार्किंग होने वाली है। 3 सवाल गलत करने पर आपका 1 अंक काटा जाएगा। दोस्तों रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने जो अधिसूचना जारी की है जिसके अनुसार एक पद के लिए 417 कैंडिडेट फाइट करेंगे। जी हाँ दोस्तों, रेलवे एनटीपीसी के 35,000 प्लस पदों के लिए टोटल 1,47,00,000 अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन करवाए हैं। तो बहुत बड़ी अपडेट है, बहुत बड़ा कंपटीशन है। आपको जिसके लिए अच्छे से प्रिपेयर रहना पड़ेगा तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा फोकस आपको सिलेबस पर करना है। जो सिलेबस में दिया गया है वही आपको पढ़ना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हम बात करते हैं इसके एग्ज़ाम पैटर्न की तो दोस्तों सीबीटी 1 एग्ज़ाम में 90 मिनट का आपको समय दिया जाएगा। वहाँ पर आपको 100 सवाल पूछे जाएंगे और दोस्तों आपकी वहाँ पर निगेटिव मार्किंग होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, और बहुत बड़ी अपडेट आप सभी के लिए आई है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि पल पल की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँच सके।